Hello, good afternoon. You are watching PMB Vidya channel and also NCERT official. I am with you, Dharmendra Singh. This session is for social science student for class 10, and that is going to be very, very interesting because we are going to understand about nationalism in India, and this is a part second. First part is also available on NCERT official YouTube channel. You can find a link and you can watch that session over there, and you will get a connection with the second part. Right, related to this, if you have any query, any questions, if you come across with what you need to do, you can call us on our telephone number you can see on your television screen, 8800440559. Here it is. And apart from this, what you can do else, you can send your questions, your suggestions through mail on official mail ID for class 10 student. This can also you can view on your television screen, dts.class10@cit.nic.in. To watch this program live, you can tune in PME with their channel number 10, and also you can watch this on NCERT official, as I told you earlier. Quickly, let me introduce our expert of today's session, who is joining us from the studio itself. Please welcome Mr. Pavan Kumar Gupta, and he is a PhD from history, joining us from KV Janakpuri. Well, I welcome you, sir. Thank you, Dharmendra sir. Nationalism is also almost, it's a broad concept. Yes. To teach our audience, to teach our students, we need to brief it actually what exactly we are talking about. Top of that, we also, in order to explain this, several times we heard about, the journey, the history of Gandhiji about South Africa. Yes. So I also want you to brief that history part of Gandhiji, whatever time he has spent it in South Africa. So let's start. Sure, Dharmendra sir, and today we are going to discuss all these things. And students, here you can see we are celebrating 75th years, and it is being celebrated as Azadi Ka Amrit Mahotsav. Exactly. So it's a great chance for us to learn about our national struggle and freedom struggle. So before starting our chapter, let us have some rectifications of the previous part. So students, in Part 1, you can understand Cochin as Calicut, Panipat as Plassey, and 1953 as 1853. These are some rectifications. And now let us move ahead. So what we learnt in previous session, so all is before you. You can see we understood the background of the spreading of colonialism in India. Then we understood the reasons for spreading the nationalism in India. Then we discussed the revolt of 1857, political parties, and especially the INC, and brief history of INC, Indian National Congress. Now what we are going to learn today, so students, we will see the brief history of Gandhiji in South Africa. Then we will see the idea of Satyagraha, three early movements of Gandhiji, the impacts of First World War, Rowlatt Act, and ultimately we will see Jallianwala Bagh incidents. So all we are going to learn here. So very first, students, you should understand the Gandhiji's visit in South Africa. So Gandhiji South Africa mein ek bahut lambe time tak rahe, and he went to South Africa in 1893. तो इसके पीछे एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक इवेंट है कि गांधी जी को वहाँ पर क्यों जाना पड़ा साउथ अफ्रीका में. तो वहाँ पर जो बेसिकली आप देखें कि इंडिया में और साउथ अफ्रीका में दोनों जगह पर देयर वॉज द ब्रिटिशर्स रूल, और इंडिया से बहुत सारे लोगों को जो ब्रिटिशर्स थे वो साउथ अफ्रीका लेकर गए एज ए लेबरर, एंड मैनी ऑफ देम वर सेटल्ड देयर, सम ऑफ देम केम रिटर्न बैक टू इंडिया, एंड मैनी ऑफ देम वर सेटल्ड देयर. So one of the businessmen, Dada Abdullah, you can see here, he was also related to Porbandar, and he was settled in South Africa. तो वहाँ पर उनका एक उनके जो partner थे उनसे dispute हो गया. अब वहाँ पर problem ये आ गई कि उनके जो accounts बने थे, ledgers बने थे, वो गुजराती language में थे, और वहाँ के जो advocates थे they were not able to understand that language. तो उन्हें अब एक ऐसे person की तलाश थी कि जो गुजराती भी जानता हो और इंग्लिश भी जानता हो, जिससे कि वो उनका सूट वहाँ पर कोर्ट में उसको कैरी ऑन कर सकें. तो उन्होंने पता चला कि मींस देर इज़ वन पर्सन, मोहनदास करमचंद गांधी, एंड ही इज़ द सूटेबल पर्सन फॉर दैट, एंड दैट्स व्हाई ही कॉल्ड गांधी जी इन साउथ अफ्रीका. तो यहाँ पर हम देखें स्टूडेंट्स, गांधी जी का जो साउथ अफ्रीका में विजिट रहा, तो कैसे मोहनदास करमचंद गांधी
महात्मा गांधी में कन्वर्ट हुए, कैसे वो परिवर्तित हुए, तो इसके पीछे एक जो बहुत ही इम्पॉर्टेंट इवेंट है एंड यू आई थिंक यू ऑल नो अबाउट दैट। ऑन 7th of June 1893 व्हेन ही वाज मींस गोइंग टू डरवन टू प्रिटोरिया, तो वहाँ पर रास्ते में देयर वाज वन स्टेशन दैट वाज पीटर मैरिट्सबर्ग, तो वहाँ पर जो टिकट चेकर्स आए तो उन्होंने क्या देखा कि दैट पर्सन इज मींस सिटिंग ऑन द बर्थ इन द कंपार्टमेंट विच वाज रिजर्व फॉर द वाइट पीपल, तो उन्होंने उनसे उतरने के लिए बोला एंड गांधी जी रिफ्यूज इट। तो यहाँ पर आप देखें कि गांधी जी को उनका जो यानी पूरा लगेज और गांधी जी को वहाँ से उतार कर और डिब्बे के बाहर कर दिया गया। स्टूडेंट्स हियर यू कैन सी द स्टेशन एंड यू कैन सी इन द नेक्स्ट पिक्चर दैट हाउ गांधी जी वॉज थ्रोन आउट ऑफ दैट कंपार्टमेंट। तो यहीं से मोहनदास की एक गांधी बनने की और महात्मा बनने की जो जर्नी थी वो स्टार्ट हुई, यहाँ से प्रारंभ हुई। तो उन्होंने इस बात का डिटर्मिनेशन किया दैट आई विल फाइट अगेंस्ट दिस डिस्क्रिमिनेशन, अगेंस्ट दिस अपार्थीड सिस्टम। तो स्टूडेंट्स हियर यू कैन सी दो इट इज़ नॉट इन अवर सिलेबस बट आप देख सकते हैं कि गांधी जी ने बहुत लंबा समय वहाँ पर बिताया और गांधी जी ने वहाँ पर बहुत सारे काम किए। सपोज दैट यू कैन सी दैट उन्होंने नटाल कांग्रेस इन 1894। इन द सेम वे हियर इज़ वेरी वन इम्पॉर्टेंट थिंग बोअर वॉर, राइट। तो जो बोअर वॉर था इन इट वॉज फॉट इन 1899। इसमें गांधी जी ने क्या किया कि जो इंडियंस थे तो इंडियंस को वहाँ पर इकट्ठा करके और इंडियन एम्बुलेंस कॉर्प्स बनाया और इसके लिए उन्होंने जो ब्रिटिशर्स थे उनकी हेल्प करी। तो ब्रिटिशर्स की इस हेल्प के बदले में ब्रिटिशर्स प्रोवाइडेड देम कैसर ए हिंद मेडल, जिसके बारे में अभी हम आगे चर्चा करेंगे। तो इसी तरीके से आगे उन्होंने जो अपना सबसे पहला सत्याग्रह मूवमेंट चलाया साउथ अफ्रीका में दैट वाज इन सितंबर 1906 एंड इट वाज इन ट्रांसवाल। तो इस तरीके से गांधी जी की जो एक जर्नी रही साउथ अफ्रीका में इट वाज ए वेरी लॉन्ग जर्नी एंड ओवर आफ्टर 21 ईयर्स गांधी जी रिटर्न टू इंडिया ऑन 9th of January 1915। एंड स्टूडेंट्स दिस डे इज स्टिल बींग सेलिब्रेटेड इन इंडिया एज NRI डे, नॉन रेजिडेंट इंडियन डे, और हिंदी में से बोलेंगे प्रवासी भारतीय दिवस। तो 2003 से इस डे को सेलिब्रेट करना स्टार्ट किया गया तो टू मेमोराइज द रिटर्न ऑफ गांधी जी इन इंडिया फ्रॉम साउथ अफ्रीका। स्टूडेंट्स नाउ वी विल सी द आइडिया ऑफ सत्याग्रह। एक थोड़ा सा मैं आपको यहाँ पर रुकना चाहूँगा। आपने एक बहुत ही मर्मस्पर्शी चित्र दिखाया जहाँ पर एक ट्रेन थी जहाँ पर उनको धक्का देकर गिरा दिया गया था कि आप इसमें यात्रा नहीं कर सकती। वो एक जो मर्म दिमाग में आया, उनके मस्तिष्क में आया कि अभी हालत मुझे लेकर इस तरीके की है तो मेरे देशवासियों की कितनी ख़राब होगी। उस पसमंजर की जो बात हम कर रहे थे वहाँ से एक्चुअली वो जो क्रांति की भावना थी, न्याय दिलाने की भावना थी, जस्टिस की बात थी, वो कहीं ना कहीं जन्म ली, जिसको हम देशभक्ति को एक शब्द में अगर बात करें तो वो हो जाती है पैट्रियटिज्म, देशभक्ति की बात। अब चूंकि गांधी जी की बात हो रही है तो निश्चित रूप से वहाँ पर उनके जो मुख्य हथियार थे सत्याग्रह और अहिंसा, इनको भी एक बार समझ लेते हैं। जी बिल्कुल। तो जैसा आपने बताया बिल्कुल सही, तो जो वो इवेंट थी जब उनको ट्रेन से फेंका गया, सो इट वाज वन ऑफ द वी कैन से जर्नी दैट बिगेंस विद इन गांधी जी ऑफ सत्याग्रह। तो ये सत्याग्रह क्या है स्टूडेंट्स, वी कैन लर्न हियर, वी कैन अंडरस्टैंड हियर, दिस वेरी वर्ड इज फॉर्म फ्रॉम टू वर्ड्स, दो वर्ड्स हैं इसमें, सत्य प्लस आग्रह, टू इंसिस्ट ऑन ट्रूथ। इसका मतलब है कि अगर हम सही राह पर हैं, अगर हम सच्चाई पर हैं तो हम सत्य के ऊपर इंसिस्ट कर सकते हैं, उसके ऊपर आग्रह कर सकते हैं, उसके ऊपर लड़ाई कर सकते हैं, एंड देर इज नो फिजिकल फोर्स रिक्वायर्ड फॉर इट। अगर हम सत्य पर हैं, सत्याग्रह कर रहे हैं, तो हमारे लिए जो फिजिकल फोर्स है, वायलेंस है, उसकी कहीं से भी कोई भी ज़रूरत नहीं है। एंड इट इज़ टोटली बेस्ड ऑन नॉन वायलेंस, जो अहिंसा पर आधारित है। और गांधी जी का मानना था कि ये जो एक तरीके से सत्याग्रह एंड नॉन वायलेंस अल्टीमेटली इट विल ट्रम्प, इट विल गेट विक्ट्री ओवर द वी कैन से टॉर्चर्स, जो टॉर्चरस पीपल हैं उनके ऊपर एक दिन हमारी विजय अवश्य होगी। एंड दिस इज़ द वेपन
विच कुड यूनाइट द इंडियंस। यही एक ऐसा वेपन है, क्योंकि उस समय इंडियंस इतने ज़्यादा पावरफुल नहीं थे, इतने ज़्यादा एजुकेटेड नहीं थे। सो इन दिस वे वी कैन अंडरस्टैंड द कॉन्सेप्ट ऑफ सत्याग्रह एंड इट इज़ वेरी इम्पॉर्टेंट फॉर द पॉइंट ऑफ व्यू ऑफ अवर एग्जाम्स। सो स्टूडेंट्स, हियर वी विल सी सम अर्ली मूवमेंट्स ऑफ गांधी जी। तो गांधी जी जब इंडिया में लौट कर आए, तो उन्होंने पहले तो एक साल तक इंडिया में पूरी उन्होंने जर्नी की एंड ही अंडरस्टूड द कंडीशंस ऑफ इंडियंस। इसके बाद उन्होंने अपने 3 इनिशियल मूवमेंट्स इंडिया में स्टार्ट किए एंड यू कैन सी दैट ऑल दीज 3 मूवमेंट्स वर वेरी मच सक्सेसफुल। सो वी विल डिस्कस अबाउट देम वन बाई वन स्टूडेंट्स। तो सबसे पहला जो उनका मूवमेंट था, इट इज़ वेरी पॉपुलरली नोन एज चंपारण इंडिगो मूवमेंट। तो चंपारण नाउ डेज इट इज इन नॉर्थ बिहार। तो वहाँ पर जो इंडिगो, इंडिगो मीन्स नील, तो पर्टिकुलरली वहाँ की जियोग्राफिकल कंडीशंस ऐसी हैं कि वहाँ पर नील का प्रोडक्शन अच्छा होता है। तो ब्रिटिशर्स ने क्या किया कि वहाँ के जो फार्मर्स थे उनसे कॉन्ट्रैक्ट्स कर लिए, उनको एडवांस दे दिया कि दे विल ग्रो इंडिगो ऑन देयर फील्ड्स। एंड प्रॉब्लम वॉज दैट कि जब उस पर से इंडिगो का प्रोडक्शन किया जाता था, तो क्या होता था कि वहाँ पर एक तरीके से उसकी जो फर्टिलिटी थी लैंड की, वो कम होती चली जाती थी। सो इट वॉज ए मेजर प्रॉब्लम। इसी में चंपारण वाले, इसी में जो आप नील की बात कर रहे, तिनकटिया पद्धति इसी पर आई थी। तिनकटिया, तीन बटे 20 भाग आप जो उपजाऊ है। जी, मेरी समझ से एक बात पर, जो भी हमारे बच्चे इस प्रोग्राम को देख रहे हैं, वो 3/20 भाग किस तरीके से था, जो कुल मिलाकर जो जमीन है वो 20 मान लें, उस पर से 3 भाग ब्रिटिश को जाएगा, बाकी फिर हम लोगों के पास का है इस तरीके से। और वो भी जो लैंड है दैट वुड बी डिसाइडेड बाय द ब्रिटिशर्स। अच्छा, किस लैंड पर वो प्रोडक्शन करेंगे। ठीक है, सो ऑल दीज द प्रॉब्लम्स एंड हियर वी कैन सी सम ऑफ द लीडर्स। और यहाँ पर जो आप नीचे सेटिंग में देख रहे हैं लेफ्ट साइड में, ही मीन्स दिस इज द पिक्चर ऑफ डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी, तो जो आगे चलकर हमारे इंडिया में पहले हमारे प्रेसिडेंट हुए। सो इन दिस वे गांधी जी ने क्या किया, ऑन द बेसिस ऑफ सत्याग्रह एंड अहिंसा ही यूनाइटेड द फार्मर्स इन चंपारण। और ब्रिटिशर्स वर फोर्स टू रिड्यूस द एंड कैंसिल द कॉन्ट्रैक्ट्स। तो इस तरीके से दिस मूवमेंट वॉज सक्सेसफुल। नाउ वी विल सी द नेक्स्ट मूवमेंट, दैट वॉज खेड़ा मूवमेंट। सो खेड़ा इज़ वन ऑफ द डिस्ट्रिक्ट्स इन गुजरात। तो वहाँ पर क्या था कि एट दैट टाइम मीन्स दिस पर्टिकुलर स्टेट वॉज सफर्ड बाय द प्लेग। और वहाँ पर क्या था, इट वॉज ऑल्सो सफरिंग फ्रॉम क्रॉप फेलियर। इसके बावजूद वहाँ पर ब्रिटिशर्स ने क्या किया, दे रेज्ड 23% ऑफ द रेवेन्यू। सो इट वॉज नॉट बेरेबल बाय आवर फार्मर्स। तो इसके लिए फिर गांधी जी वहाँ पर गए एंड ही यूनाइटेड द फार्मर्स लाइक ही डिड इन चंपारण। एंड अल्टीमेटली ब्रिटिशर्स वर फोर्स टू रिड्यूस द इंक्रीज टैक्सेस, इंक्रीज रेवेन्यू। एंड हिज नेक्स्ट मूवमेंट वॉज, इट वॉज अहमदाबाद मिल वर्कर्स मूवमेंट। तो इट वॉज रिलेटेड टू वी कैन से इंडस्ट्रीज, इट वॉज ए इंडस्ट्रियल प्रॉब्लम। तो अहमदाबाद के जो मिल ऑनर्स थे, दोज वर एक्सप्लॉयटिंग द मिल वर्कर्स। तो गांधी जी ने इसी बेस पर, जैसे कि उन्होंने पहले दो अपने मूवमेंट्स में किया, ही यूनाइटेड द वर्कर्स एंड मोटिवेटेड देम टू फाइट ऑन द बेसिस ऑफ सत्याग्रह एंड अहिंसा। एंड अल्टीमेटली द वी कैन से ऑनर्स वर फोर्स टू एक्सेप्ट द डिमांड्स ऑफ लेबरर्स। सो ऑल दीज 3 मूवमेंट्स वर वेरी मच सक्सेसफुल। बिल्कुल। अच्छा, एक और सवाल मेरे जहन में, आई थिंक कुछ बच्चों के मन में भी चल रहा हो। मान लीजिए कि जो 3 नीतियाँ थी, हम सत्य अहिंसा पर गए, हमने नीतियों का रास्ता अपनाया और हमने बहुत सहज ढंग से उनकी बातों को रखा और ब्रिटिश गवर्नमेंट ने कहीं ना कहीं उन बातों को माना भी और हमें ऐसा लगा कि गांधी जी के इन प्रयासों से अब जो है आगे की जो सफ़र है, हम आज़ादी के संदर्भ में बात कर रहे हैं, वो बड़ा आसान हो जाएगा। लेकिन वहाँ पर चलते चलते फिर ये नीतियाँ कहीं ना कहीं कमज़ोर पड़ गईं, क्रांतिकारी जो चीज़ें उस तरीके से आज़ादी को हासिल करने की बात कही, काफ़ी सारे उसमें ऑर्गेनाइजेशन भी आए, काफ़ी मुखालफत भी हुई। तो फिर मेरा सवाल सिर्फ यही है बच्चों की तरफ से कि फिर ये नीतियाँ आगे की तरफ क्यों नहीं बढ़ पाईं और क्यों इनकी सिर्फ इन्हीं की वजह से आज़ादी हासिल नहीं की गई, बहुत सारी जाने आखिर क्यों गई, जब यही रास्ता ठीक था आगे चलकर इसी को क्यों नहीं अख्तियार किया गया। जी बिल्कुल। तो इसमें देखिए धर्मेंद्र जी, 2-3 एस्पेक्ट्स आते हैं। पहला क्या है कि
केवल जो आज़ादी का मूवमेंट था उसमें बहुत सारी जो विचारधाराएं थीं उन्होंने इसमें पार्टिसिपेट किया एंड दे फॉट इक्वली फॉर दिस फ्रीडम स्ट्रगल। तो यहाँ पर हम जो बात कर रहे थे अभी आपने बिल्कुल सही कहा, जो मीन्स फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, इस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में इसका हमने पहले भी देखा कि फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने क्या किया कि जो एक तरीके से दे डिक्लेयर्ड दैट इंडिया वॉज इन्वॉल्व इन दिस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर विदाउट द कॉन्सेंट ऑफ इंडियन लीडर्स एंड दे यूज इंडियन मनी इंडियन रिसोर्सेज सोल्जर्स इन दिस फर्स्ट वर्ल्ड वॉर। तो इससे क्या हुआ कि इंडिया के ऊपर रिसोर्सेज का लोड पड़ा, तो इसकी वजह से बहुत सारे इंडियंस दोज वर अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स। इसी तरीके से हम देखें कि जब उनको रिसोर्सेज की ज़रूरत पड़ी, पैसे की ज़रूरत पड़ी, सो मैनी टैक्सेज वर इम्पोज ओवर इंडियंस एंड मीन्स एट द सेम टाइम यू कैन सी द न्यू टैक्स विच इज़ वेरी पॉपुलरली इवन नोन टूडे दैट इज इनकम टैक्स, सो इट वॉज ऑल्सो इंट्रोड्यूस्ड। एंड स्टूडेंट्स उसी टाइम पे क्रॉप फेलियर और जो इन्फ्लुएंजा एपिडेमिक थी, इससे क्या हुआ कि जो बहुत सारे मीन्स मिलियंस ऑफ इंडियंस 12-13 million इंडियंस वर डाइड। तो इससे क्या हुआ और जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के जो इम्पैक्ट्स है, इससे इंडिया में जो रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ थी जो भी आपने बताया, ये रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो गई। तो इसी टाइम पर इन रेवोल्यूशनरी एक्टिविटीज़ को एक तरीके से सप्रेस करने के लिए, उनको काउंटर करने के लिए ब्रिटिशर्स ने कुछ और रास्तों को चुना एंड हियर यू कैन सी रॉलेट एक्ट। तो जो रॉलेट एक्ट है इट इज़ ऑल्सो वेरी इम्पॉर्टेंट इन दिस चैप्टर। तो जो रॉलेट एक्ट को ब्रिटिशर्स ने पास किया जिससे कि वो जो रेवोल्यूशनरीज हैं उन पर अच्छे ढंग से कंट्रोल कर सकें, उन पर इफेक्टिवली कंट्रोल किया जा सके। तो इसके लिए उन्होंने क्या किया कि इट वॉज मीन्स पास थ्रू द रिकमेंडेशंस ऑफ सिडनी रॉलेट एंड दैट्स वे इट इज़ नोन एज रॉलेट एक्ट। तो इसमें क्या था कि जो कोई भी इंडियन को ओनली ऑन द बेसिस ऑफ सस्पिशन ब्रिटिश पुलिस कुड अरेस्ट देम फॉर 2 years बिना वकील बिना दलील। सो इट वॉज वेरी पॉपुलरली नोन। कल्पना करें आप, अभी तो खैर 21वीं सदी में हम और हमको आज़ाद हुए 75 वर्ष हो चुके हैं जो भी हमने आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया। आप देखें कि इस तरीके के कानून अगर अभी हम इस परिदृश्य में देखें, जरूरी नहीं कि वो किसी बाहरी शक्ति की तरफ से इम्पोज किया गया हो, अगर हमारे देश में भी ऐसा कोई कानून बन जाए जो ऑलमोस्ट बने भी हैं लेकिन उसका परिपालन उतनी अच्छी तरीके से नहीं है, तो उस दौर में सिर्फ हम अपनी आवाज़ ही उठा सकते थे और इस कानून के तहत समझिए कि पूरी तरीके से वो रीढ़ की हड्डी टूट गई थी। तो कितना मुश्किल था उस समय के क्रांतिकारियों के लिए, चाहे वो नरम दल से रिलेटेड हों या फिर गरम दल से रिलेटेड रेवोल्यूशनरीज हों। बिल्कुल, उनका उद्देश्य ही था कि हमें किसी ना किसी भी तरीके से भारत को आज़ाद कराना। और देखिए उस समय इंडियन के पास में अपने पास कोई राइट नहीं था एंड ब्रिटिशर्स हैड ऑल द पावर्स। तो उन कठिन परिस्थितियों में भी जो हमारे फ्रीडम फाइटर्स थे दे वर रेडी टू सेक्रीफाइस देयर लाइफ्स। तो इस तरीके से वी कैन अंडरस्टैंड देयर कंट्रीब्यूशन। नाउ स्टूडेंट्स वी कैन सी जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स। सो जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स, इसको हम दो तरीके से समझ सकते हैं। इट इज़ अ वेरी वी कैन से वेरी बहुत ही फेमस एंड माइलस्टोन इन द फ्रीडम स्ट्रगल। तो इसमें जो जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स और जलियांवाला बाग मैसेकर या इसको हत्याकांड बोलेंगे, ये क्यों हुआ? सो स्टूडेंट्स इसके पीछे 2-3 पर्टिकुलर रीजन्स थे। पहला रीजन क्या था कि एज यू ऑल नो दैट इट वॉज हैपेंड ऑन 13th अप्रैल 1919। तो उस दिन बैसाखी का दिन था एंड सो मैनी पीपल इन अमृतसर इन जलियांवाला बाग दे गैदर्ड देयर टू सेलिब्रेट बैसाखी। इसके अलावा एक दूसरा भी इसका रीजन था और वो दूसरा रीजन क्या था कि उनके जो दो लीडर्स थे सैफुद्दीन किचलू एंड सतपाल, सो दोज लीडर्स वर अरेस्टेड बाय द ब्रिटिशर्स। अब जब उनको ब्रिटिशर्स ने अरेस्ट कर लिया तो इसका भी विरोध करने के लिए वहाँ पर लोग इकट्ठे हुए एंड यू ऑल नो दैट एट दैट टाइम जनरल डायर, तो जो हमारा जलियांवाला बाग है, बच्चों इसकी अगर आप लोकेशन को देखें और इसकी जो पूरी प्रेमिसेस को देखें तो वहाँ पर देर इज़ अ वेरी नैरो गैलरी टू एंटर इन इट एंड दो उसकी बाउंड्री वॉल्स हैं दोज आर वेरी हायर। तो जब जनरल डायर ने अपने पुलिस मैन के साथ में वहाँ पर एंटर किया, सो देर वॉज नो वे फॉर द प्रोटेस्टर्स फॉर द पीपल ऑफ अमृतसर
टू गो आउट फ्रॉम दैट जलियांवाला बाग. और इसमें जब उसने वहाँ पर ही ऑर्डर्ड फॉर शूट आउट, सो मीन्स मैनी इंडियंस वर किल्ड. और वहाँ पर एक जो कुआं है, बहुत सारे लोगों ने उस कुएं में कूदकर अपनी जान दी, एंड इट इज नोन एज शहीदी कुआं. सो स्टूडेंट्स, दिस जलियांवाला बाग इंसिडेंट इट शुक द होल इंडिया. और यहाँ पर इस जलियांवाला बाग इंसिडेंट के अगेंस्ट में देखें, गांधी जी ने जो कैसरे हिंद का जो उनको मेडल दिया गया था वो वापस किया, जिसको अभी हमने देखा था उनको जब वो साउथ अफ्रीका में थे ड्यूरिंग द बोअर वॉर. इसी तरीके से जो रविन्द्रनाथ टैगोर थे, उन्होंने अपनी जो एक टाइटल दिया था ब्रिटिशर्स ने उनको नाइटहुड, सो ही ऑल्सो रिनन्सिएटेड दिस टाइटल. सो स्टूडेंट्स, ये जो जलियांवाला बाग यू कैन सी हियर, इसी जलियांवाला बाग पर स्टूडेंट्स हमने एक पोएम लिखी है. और इस पोएम को जो बच्चे अगर यूट्यूब पर देखेंगे तो इसको पॉज करके आप लोग पढ़ सकते हैं. और मीन्स बाय दिस पोएम यू कैन अंडरस्टैंड द फीलिंग्स ऑफ इंडियंस, व्हाट वुड बी द फीलिंग्स ऑफ इंडियंस एट दैट टाइम एंड हाउ इंडियंस सेक्रीफाइज्ड फॉर इंडिया. सो इट वॉज ऑल अबाउट द जलियांवाला बाग. सो स्टूडेंट्स, इन दिस वे व्हाट वी लर्न टुडे, सो टुडे वी लर्न पर्टिकुलरली अबाउट द गांधी जी एंड हिज मेन वेपन्स सत्याग्रह एंड अहिंसा. वी सॉ द ब्रीफ जर्नी ऑफ महात्मा गांधी इन साउथ अफ्रीका. तो किस तरीके से साउथ अफ्रीका में गांधी जी ने न सिर्फ इंडियंस के लिए बल्कि वहाँ के जो लोग थे उनके लिए भी लड़ाई लड़ी. एंड इन दिस वे वी कैन से आगे चलकर जो वहाँ पर साउथ अफ्रीका में अपार्थीट के अगेंस्ट में जो आगे की लड़ाई लड़ी गई, दैट वॉज अगेंस्ट द ब्रिटिशर्स. इट वॉज फॉट इन द लीडरशिप ऑफ नेल्सन मंडेला. सो इट वॉज ऑल्सो वेरी मच मोटिवेटेड फ्रॉम द वी कैन से स्ट्रगल फॉट बाय महात्मा गांधी. इसी तरीके से हमने सत्याग्रह और नॉन वायलेंस इसके बारे में जाना और समझा. गांधी जी के जो 3 अर्ली मूवमेंट्स थे उनके बारे में जाना. एंड अल्टीमेटली वी केम टू नो अबाउट रॉलेट एक्ट एंड जलियांवाला बाग इंसिडेंट्स. सो हियर आर सम प्रैक्टिस क्वेश्चंस फॉर यू, एंड दीज क्वेश्चंस आर वेरी इंपॉर्टेंट. एंड आफ्टर वॉचिंग दिस सेशन एंड आफ्टर रीडिंग योर बुक्स, गोइंग थ्रू योर बुक्स, आई थिंक यू विल बी एबल टू राइट डाउन द आंसर्स ऑफ दीज क्वेश्चंस. सो हियर यू कैन सी राइट ए नोट ऑन द आइडिया ऑफ सत्याग्रह. सत्याग्रह का आइडिया, बेसिक आइडिया क्या था, गांधी जी ने किस बेस पर इसको चलाया, सो यू कैन एक्सप्लेन इट नाउ वेरी ईजिली. नेक्स्ट थिंग इज विच वर द अर्ली मूवमेंट्स ऑफ गांधी जी. तो अभी हमने देखा कि गांधी जी ने 3 अपने अर्ली मूवमेंट्स इंडिया में वापस आने के दौरान चलाए, और ये थे चंपारण मूवमेंट, एंड नेक्स्ट वन वॉज द खेड़ा मूवमेंट, एंड अहमदाबाद मिल वर्कर्स मूवमेंट. तो इनके बारे में स्टूडेंट्स आप समराइज्ड वे में लिख सकते हैं. एंड नेक्स्ट वन वॉज वाई वॉज द रॉलेट एक्ट इनफेमस. तो रॉलेट एक्ट इतना इनफेमस क्यों था, ज़्यादातर जो इंडियंस थे वो उसके अगेंस्ट में क्यों थे. एंड द नेक्स्ट क्वेश्चन इज राइट ए नोट ऑन जलियांवाला बाग इंसिडेंस. तो जलियांवाला बाग इंसिडेंस क्या था, ये क्यों हुआ, इसके पीछे पीछे क्या क्या कारण थे, और क्यों इसके लिए जो इंडियंस थे उनमें बहुत ज़्यादा गुस्सा फैला. सो इट वॉज ऑल अबाउट द चैप्टर. आधे घंटे में ऐसा लगा कि अपने पूरा स्वतंत्रता संग्राम हम सारे सभी लोगों को दिखा दिया, जो जो भी इस प्रोग्राम को देख रहे हैं. बिल्कुल, आप अंदाज़ा लगाएं कि उस समय जब हमारे हाथ में सत्ता भी नहीं थी, हम किसी के द्वारा परिचालित थे, इतने सारे अत्याचार भी थे. कुछ समय पहले हमने एक सेशन किया हुआ था कि जहाँ पर जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे जिनको जेल में डाला गया था, सजाए काला पानी की सजा दी गई थी, उसका भी एक मर्मस्पर्शी चित्र यहाँ पर खींचा गया था. वो भी बहुत ही दिल को दुखा देने वाला था. उनको बीमारियाँ कितनी होती थी, उनके न्यूट्रिशन के शिकार थे, उनको उतना अच्छा खाना नहीं मिलता था. इवन उनको जो एक तरीके से जैसे बैल को जोता जाता है, तो उनको जोता जाता था और उनसे तेल को पिरवाया जाता था.
तो फिर भी जानवर पर दया करते थे, लेकिन वहाँ मर्सी जैसा कोई भी कॉन्सेप्ट नहीं था। इसलिए जो आज़ादी हमें जिनकी भी बिना पर मिली है, उन शहीदों को ज़रूर हमें नमन करना चाहिए और उनके रास्तों पर चलना चाहिए। अपने अपने गोल एक निर्धारित हम करें और आगे की तरफ बढ़ते जाएँ, खूब पढ़ें, खूब समझें और खूब आगे की तरफ बढ़ें। फिलहाल यही एक पॉजिटिव नोट है, इसी पर हम अपने सेशन को वाइंड अप करते हैं। जिन्होंने इस प्रोग्राम को मिस किया है वो NCERT ऑफिशियल पर जाकर इस लिंक को देखकर दोबारा से इस पार्ट को पढ़ सकते हैं, समझ सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया पवन गुप्ता जी। थैंक यू धर्मेंद्र सर, एंड थैंक यू माय डियर लर्नर्स एंड व्यूअर्स फॉर वॉचिंग इट। थैंक यू। अगला सेशन फॉर 9th क्लास स्टूडेंट, सब्जेक्ट इज साइंस, एंड देयर वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड फोर्स एंड लॉज ऑफ मोशन। स्टे ट्यून्ड।